بسم الله الرحمن الرحيم. درس فقه شافعي وكبريت الأحمر كغاز إن شاء الله تعالى. قارئ القرآن حبيب إبراهيم بن محمد رفيع المرغني کی قراءة كلام پاک سے ہوگا. میں ملتمس ہوں قراءة كلام پاک سے فرمائیں. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا التواب الرحيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أحسنتم. سبحان الله سبحان الله. اب میں ملتمس حبیب ابو بکر بن محمد رفیع سے دعائیں. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وألم آدم الأسماء ثم وضعهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا
صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ المحترم. سبحان الله. اب میں ملتمس ہوں محمد زبیر قادری ستاری سے وہ قرات کلام پاک پیش فرما. نعت یا منقبت پیش فرما. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت شریف سماعت فرمائیے شب معراج کی مناسبت سے. شب معراج کی مناسبت نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا تو آج کی رات ہے چاندنی میں ڈوبے ہوئے تو جہاں کون جلوا نماز کی رات ہے عیش پر دھوم ہے عیش پر دھوم ہے بد نصیبی ہے اس کی جو محروم ہے ملے کی یہ شب کسی کو معلوم ہے پھر ملے گی یہ شب کسی کو معلوم ہے ہم پہ لطف خدا جی کی رات ہے مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو درد دل اور حسن نظر مانگ لو مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو درد دل اور حسن نظر مانگ لو کملی والی کی نگری میں گھر مانگ لو کملی والے مانگ لو مانگنے کا مزاج کی رات ہے مومنو آ جی گنجے سخالو تلو لوٹ لو اے مریضو شفا لوٹ لو مومنو آ جی گنجے سخالو تلو لوٹ لو اے مریضو شفا لوٹ لو آسیو رحمت مصطفیٰ لوٹ لو آسیو رحمت مصطفیٰ لوٹ لو باب رحمت کھلا آج کی رات ہے
नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की नूर फैला वो आज की रात है। वक्त लाए खुदा सब मदीने चले लूटने रहमतों के खजीने चले। वक्त लाए खुदा हम मदीने चले लूटने रहमतों के खजीने चले। सब की मंजिल की जानिब सफीने चले। सब की मंजिल की जानिब सफीने चले। मेरी साईं दुआ आज की रात है। नूरी महफिल पे चादर तनी नूर नूर फैला आज की रात है। चांदनी में है डूबे हुए दो जहां कौन जलवा नुमाज की रात है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। نعت شریف پیش خدمت ہے، خدا معلوم کیا ہو تم، خدا جانے کہاں تم ہو، ہم اتنا جانتے ہیں بس نشانے بے نشان تم ہو، دم دل کے اور ہمارے درمیاں تم ہو، کہ محبوب خدا تم ہو، کہ محبوب جہاں تم ہو، ازل سے تا قیامت ہے تمہارے نام کا سکہ، حقیقت یہ کہ خود فرما روائے دو جہاں تم ہو، شب معراج نبیوں نے تمہاری اقتدا کی ہے، کہ سارے انبیاء کے ایک میرے کارواں تم ہو، خدا نے واسطہ کو بنایا ساری دنیا کا، خدا کی مہربانی تم ہمارے مہربان تم ہو، تمہارے نام پر اللہ نے آدم کو بخشا ہے، وسیلہ بھی وہی مرکوز ہوتا ہے جہاں تم ہو، وسیلہ بھی وہی مرکوز ہوتا ہے جہاں تم ہو، بشر کے آئے ہو تم خیر البشر ہو کر، کسے معلوم کتنے حق کے پردوں میں نہاں تم ہو، بصارت اور بصیرت میں کچھ اتنا فرق ہے ورنہ، شریعت سے آیاں تم ہو طریقت میں نہاں تم ہو، تمہارے مصحف سے ہوئی تصدیق قرآن کی، خدائے پاک کی توصیف کے شایع نشان تم ہو، اور مقطعے میں میر احمد علی کلیم قریشی نقشبندی فرماتے ہیں، کلیمے بے کسو لاچار کو کیا خوف محشر کا، کہ اس کی چارہ سازی کو شفیع دو جہاں تم ہو، کہ اس کی سازی کو شفیع دو جہاں تم ہو۔ جزاک اللہ۔ بھائی صاحب معذرت خواہوں، ذرا گزارش ہے ناظم محفل سے کہ حبیب علی بن حسن رفیع المغنی صاحب بھی موجود ہیں یہاں پر، اور ایک صاحب بھی ہے نعت خواں، دو جنے نعت شریف سنانا چاہ رہے ہیں، حمدان بھائی اور حبیب علی صاحب۔ اجازت ہے کیا صاحب؟ فی الحال کون سے ساتھ میں ہم لوگ پورے ایک ساتھ ہی ہے، ہاں بولو پھر، وہ اٹیچ نہیں ہے یہاں تو ٹھیک ہے۔ اب میں ملتمس ہوں برادر ہم حبیب علی بن حسن رفیع المرغنی سے، وہ نعتِ امن کا پیش فرمائے۔ ماشاءاللہ تفضل۔ میرے ماں
निक का घर आफा का घर सरकार का घर है मेरे मालिक का घर आफा का घर सरकार का घर है शऊरे बंदगी घर पे उतर सरकार का घर है पूरे बंदगी सर से उतर सरकार का घर है चले आते पर सरकार का घर है मदीना क्या है और अर्श मौला क्या वाह सुभान अल्लाह मदीना क्या है और अर्श इधर सरकार का सरकार का घर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब मैं गुजारिश करता हूँ और एक सना खान हमदान भाई साहब से कि वो नात या मनकबा सुनाने के साथ हासिल कर सल्लो अलैहि वाले वो कमाल हुस्न हुजूर है के कुमान नफ्स जहाँ है कमाल हुस्न हुजूर है कमाल नक्श जहां है यही पूर पारिश दूर है यही शम्मा है के दुआ नहीं सल्लो अलैहि वाले
सल्लो अलैहि व आलिही सल्लो अलैहि व आलिही मैंने सार तेरे कलाम पर मिलियूं तो किसको जबान नहीं क्या बात तेरे कलाम पर मिलियूं तो किसको जबान नहीं वो सुखन है जिसमें सुखन न हो वो सुखन है जिसमें सुखन न हो यो दुआ है जिसका बयान नहीं सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि खुदा खुदा का यही है दर नहीं और कोई मपर खुदा खुदा का यही है दर नहीं और कोई मपर मपर जो वहां से हो यही आके हो जो वहां से हो से हो यही आके हो वो वहां से हो यही आके हो जो वहां से हो यही आके हो यहां से ही वो कहां नहीं सरकार का नहीं वो खुदा का भी जो यहां नहीं वो वहां जो दुनिया में सरकार का नहीं वो आखिरत में भी जो वहां नहीं जो यहां नहीं जो वहां नहीं वो यहां नहीं बखुदा खुदा का यही बखुदा खुदा का बखुदा खुदा खुदा का यही है दर नहीं और कोई मपर जो वहां से हो यही आए हो سبحان الله سبحان الله अब मैं मुल्तमिस हूँ हजरत मौलाना हाफिज सुहेल बिन सईद अलैहिस्सलाम साहब से वो आज के दर्स के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز المكرم عظيم المحفل شيخ محمد بن عبد الله رفيع صاحب وعم برادر عم حبيب علي بن حسن رفيع صاحب وجميع سادات عمي قدر
رسول صلى الله عليه وآله وسلم جميع حاضر قدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. और ईमान को आज की अस्सलाम वालेकुम अल्लाह वरक हाइजानी साहब, क्या है मौलाना साहब नहीं दिख रहे हैं तो खैरियत?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأن नेटवर्क्स को लेके थोड़ा सा काम चल रहा है और इसकी वजह से नेटवर्क्स थोड़ा ख़राब चल रहा है, माफ़ी चाहते हैं कि वक्त ज़ाया हुआ। तो फकीर यही कह रहा था कि जिन हज़रात ने नाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिन्होंने हज़रत कुरान के ज़रिए से हलावत ईमान अता फरमाई, अल्लाह ताला उस ईमान की हलावतों को मजीद इजाफा फरमाए और उसकी और ईमान भी अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दर्स उन हालतों के बयान में चल रहा था कि जिसमें रोजा रखते थे, दोनों ही चीज़ें शामिल रही। अब हम आज के दर्स में रोज़ा तोड़ने के कफारे के बारे में या रोजे के कफारे के बारे में, जो जानबूझ कर रोज़ा तोड़ता है उसका जिक्र करते हैं। जिस शख्स ने रमज़ान के रोजे के दिन जानबूझकर शर्मगाह में वफ़ी यानी के जिमा या मुबाशरत की, तो उस पर रोज़े की कला और कफ़ारा दोनों वाजिब होगा। कफ़ारा यह है कि एक मुसलमान ग़ुलाम या बंदी को आज़ाद करे, ये ना हो सके तो महीने दो महीने पैदर पे रोज़े रखें, ये भी ना हो सके तो 60 मिसकिनों को हर शख्स पर यानी 60 हर मिस्किन को 620 ग्राम के हिसाब से खाना खिलाए। गले की उस जिन से जिसका सदका फित्र में दिया जाना काफी होता है। गालिबन नेटवर्क की वजह से ही आवाज भी ब्रेक हो रही है। हम यही कह रहे थे कि जिस शख्स ने रमजान के रोजे जानबूझकर रमजान के रोजे के दिन में जानबूझकर शर्मगाह में वकी की यानी के जिमा मुबाशरत की, तो उस पर रोजे की कदा और कफारा जो है दोनों वाजिब होगा। कफारा यह है कि एक मुसलमान गुलाम या बांदी को आजाद करे, ये ना हो सके तो दो महीने पैदर पर यानी कि मुसलसल कंटिन्यूस दो महीने रोजे रखे, ये भी ना हो सके तो 60 मिस्किनों को पर हेड फीकस 60 मिस्किनों को हर एक को 620 ग्राम के हिसाब से खाना खिलाए। ये सिर्फ एक दिन के रोजे में जानबूझकर तोड़ने की सजा है या कफारा है। गले की उस जिन से कफारा दिया जाएगा कि जिसका सदका फित्र में दिया जाना काफी होता है, यानी के शहर में जो भी अनाज राइज होता है, जिसका कल्चर होता है, जैसा कि बाद शहरों में आटे का ज्यादा चलन होता है क्योंकि रोटी ज्यादा खाई जाती है, और हमारे हैदराबाद वगैरह में क्या होता है कि गेहूं और चावल इसका कल्चर ज्यादा है। इसी तरह बाद जगह पे बाजरा या बाद जगह पे चावल ही होता है, या दो तीन ऐसी जिन्सों के जो ज्यादा इस्तेमाल होती हूँ तो उनमें से किसी भी जींस का इस्तेमाल यानी उस जींस में से उस अनाज में से 620 ग्राम एक एक शख्स को खाना खिलाया जाएगा। ये एक दिन का रोजा तोड़ने की सजा है। और पहले तो ये है कि
कोई मुसलमान गुलाम या बांदी को आज़ाद करे, क्योंकि आजकल गुलाम या बांदी का दौर नहीं है। तो उसके बाद वाली शर्त है कि 2 महीने कंटिन्यूस रोज़े रखना पड़ेगा उस शख्स को कि जो जानबूझकर रोज़ा तोड़ता है। तो कंटिन्यूस 2 महीने रोज़े रखना। अब अगर कोई शख्स बीमारी या किसी दूसरी वजह से 2 महीने रोज़े ना रख सके, तो फिर 60 मिस्कीनों को 1 दिन जानबूझकर रोज़ा तोड़ने के एवज खाना खिलाया जाएगा, 620 ग्राम पर है। अगर कोई शख्स कफारे के तमाम खिसाल से, यानी ये तमाम रास्तों से इन पर अमल करने से कासिर हो, तो कफारा उसके जिम्मे बाकी रहेगा। और जब कफारे के खिसाल में से जिस खसलत पर कुदरत हासिल हो, तो उस कफारे की खसलत को अदा करेगा। यानी कि अगर कोई शख्स एक उसी लम्हे जिस वक्त उसने रोज़ा तोड़ा है, बाद में क्या हो गया कि उसके पास इतनी ताकत नहीं है कि वो पूरे 60 रोज़े रख सके या 60 मिस्कीनों को खाना खिला सके, तो फिर ऐसी सूरत में अगर उम्मीद हो कि वो आइंदा जमाने में, आने वाले ज़माने में, यानी कि करीब में, फ्यूचर में वो इस काबिल बन सकता है कि इस कफ़ारे को अदा करे, तो फिर उसके ऊपर शर्त है कि जब वो लायक हो जाए, जब उसके पास में सलाहियत आ जाए, तब वो इनका कफ़ारा अदा करे। और इससे पहले बयान किए थे वो मुबतलाते सौम उनको कहा जाएगा कि वो चीजें कि जो रोजा तोड़ती हैं या जिनमें रोजा ना रखने की इजाजत है, तो उन जो पिछली अब 2 या 3 नशिस्तों में जो गुफ्तगू की गई, उनमें से अगर कोई चीज वाकई हो, तो याद रखिए कि आपको सिर्फ रोजे की कदा, यानी कि एक ही रोजा रखना वाजिब होता है। और बाकी जिमा, ये जो ऐसा फेल है, यानी सुहबत करना, ये एक ऐसा फेल है कि जिसके खास शरायत के साथ वाक़े होने पर रोज़े की क़ज़ा के साथ कफ़ारे की अदायगी भी वाजिब होती है, जो कि जानबूझ कर किए जाने पर एक रोज़े की क़ज़ा नहीं होगी, 60 रोज़े रखने पड़ेंगे एक रोज़े को बैलेंस करने के लिए, उसका कफारा अदा करने के लिए, या नहीं तो 60 मिस्कीनों को खाना सिर्फ उसी वक्त खिलाया जाएगा कि जब 60 रोजे ना रख सके। अगर रमजान के 2 दिनों में जिमा किया, तो 2 कफारे लाजिम होंगे, बल्कि रमजान के पूरे दिनों में वती किया या सुहबत किया, तो उसके दिनों के हिसाब से सबके कफारे लाजिम होंगे। इसलिए कि हर एक रोज़ा मुस्तकिल इबादत है, तो पहले का कफारा दूसरे के कफारे में दाखिल नहीं होगा। हर एक का अलहदा कफारा देना होगा, मगर एक दिन में मुतअद्दिद मरतबा वती करे तो एक ही कफारा देना होगा। ये सारा कुछ वादह है, यानी साफ है कि
एक रोजा जानबूझकर तोड़ा है या सोहबत की है जमा किया है या वती की है कि अपनी शर्मगाह किसी की शर्मगाह में दाखिल हुई है, तो ऐसी सूरत में हर रोजे के बदले 60 अलग रोजे रखे जाएंगे। और अगर पूरा ही रमजान जानबूझकर रोजे तोड़ता रहा, जिमा करता रहा, तो हर रोजे के बदले 2-2 महीने के रोजे काउंट किए जाएंगे। इससे फरार किसी को हासिल नहीं है, इल्ला ये कि कोई ऐसा शख्स हो कि जो ना रोजे रख सकता हो ना 60 मिस्कीनों को खाना खिला सकता हो। लेकिन अगर कोई ऐसा शख्स है कि जिसने एक ही दिन में कई मरतबा सोहबत की हो, जमा किया हो, तो उसके ऊपर एक ही रोजे के हिसाब से, यानी जितने बार वती की उतने बार का नहीं बल्कि दिन के हिसाब से किया जाएगा, तो एक ही दिन में कई मरतबा जमा या सोहबत करे तो उस हिसाब से सिर्फ एक ही दिन का कफारा जो है वाजिब होगा। रमजान के रोजे के दिन में जिमा यानी हम बिस्तरी का कफारा तवील सफर के इरादे या वती के बाद यानी हम बिस्तरी के बाद बीमार हो जाने से साकित नहीं हो सकता। अलबत्ता दीवानगी और मौत की वजह से साकित होता है, और शर्ते के इन दोनों में से उसके असबाब ढूंढे जाएं वरना साकित नहीं होगा। यानी कि अगर कोई शख्स रमजान के दिन में हम बिस्तरी किया और उसके बाद वो सफर पर चला गया या बीमार हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसके ऊपर से कफारा खत्म हो गया, बल्कि जब उसका सफर खत्म हो जाए और बीमारी चली जाए तब उसको कफारा देना पड़ेगा। अब इससे सिर्फ वही शख्स बच जाता है कि जो ऐसा फेल करने के बाद यानी रमजान में जिमा करने के बाद कोई दीवाना हो गया हो, दीवानगी की कैफियत हो कि अक्ल खत्म हो गई या फिर मौत आ गई, तो ये दोनों सूरतें ऐसी हैं कि इन सूरतों में कफारा उसके ऊपर लाजिम नहीं रहता। हाँ, लेकिन अगर दीवानगी खत्म हो जाए तो जरूर उसको कफारा देना पड़ेगा। वती यानी हम बिस्तरी के लिए पूरा हशवा यानी मर्द की शर्मगाह सरे जकर कहते हैं, मर्द की शर्मगाह अगली शर्मगाह के सर का दूसरी शर्मगाह में गायब होना शर्त है, अगरचे के इंजाल ना हो, सिर्फ हशवा का कुछ हिस्सा दाखिल होने से कफारा लाजिम नहीं आता, लेकिन अगर पूरा हशवा दाखिल हो गया तो रोजा लाजिम आता है। रोजा टूट जाता है और कफारा लाजिम आता है। वती की कैद की वजह से दूसरे सारे मुफ्तरात यानी रोजा तोड़ने वाले उमूर खारिज हो जाते हैं, यानी कि खाने और पीने से रोजा टूटेगा मगर कफारा वाजिब नहीं होगा। क्योंकि और इस सूरत में खाने पीने और रोजा तोड़ने वाले जो दूसरे काम हैं उनसे
कफारा वाजिब नहीं होगा मगर रोजा तो टूट चुका है। अगरचे इस खाते कफारा के लिए यानी कफारे को ख़त्म करने के लिए उसको हीला बनाए और उसके साथ या उसके बाद ही बदी करे यानी कि ऐसा है कि हीले से कफारा साकित हो जाएगा कि गुनाह के अलावा और औरत की औरत का मर्द के साथ में जकर में खेजश ना हो तो उस पर कोई कफारा नहीं, इसलिए कि इससे कोई फेल सादिर ना हुआ। जब तक वती ना हो हम यही कहेंगे कि जब तक वती ना हो हशवा किसी दूसरे की शर्मगाह में मुकम्मल दाखिल ना हो यानी कि मुकम्मल से मतलब सर शर्मगाह मर्द की शर्मगाह का सर दाखिल ना हो तब तक रोज़ा नहीं टूटता और ना ही कफारा लाजिम होता है। लेकिन जिस लम्हा दाखिल हो गया लेकिन इंजाल नहीं होना यानी कि कोई मनी नहीं निकली पानी नहीं निकला तो वो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर हशवा पूरे तौर पर दाखिल हो गया है तो वही रोजे को तोड़ता है और कफारा लाजिम होगा। और कफारा हमने कहा कि 60 रोजों के बदल होगा, एक रोजे को तोड़ने का बदला जानबूझकर क्योंकि तोड़ा है तो 60 रोजे। अगर कोई शख्स बीमारी की वजह से या कोई हकीकी शरई उधर की वजह से 60 रोजे ना रख सके तो उसके लिए 60 मिस्कीनों को एक रोजे के बदले 60 मिस्कीनों को हर एक को 620 ग्राम के बराबर खाना खिलाना वाजिब होगा। गैर रमजान के रोजे में वती करने से कफारा लाजिम नहीं आता जैसा कि नजर का रोजा, कफारे का रोजा और कज़ा रोजा। अगरचे के रमजान का कज़ा हो उसमें वती करने से कफारा लाजिम नहीं आएगा। कफारा सिर्फ माह रमजान की खसूसियात में से है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे रोजों में क्योंकि इससे कफारा लाजिम नहीं आता तो अगर कोई ये समझे कि आज़ादी है और वती कर सकते हैं तो ये गलत बात है। हालत रोज़ा में ये अमल करना इंतहाई नापसंद होगा अगरचे कि वो रमज़ान का रोज़ा नहीं है। रमज़ान की रात में वती करने से कफारा नहीं है इसलिए कि रोज़ा दिन में होता है और दिन सुबह सादिक से मगरिब तक गिना जाता है या काउंट किया जाता है। भूल कर वती करने से कफारा नहीं होगा, रमज़ान के दिन में भूल कर हम बिस्तरी करने से कफारा नहीं होगा जो कि कभी होता ही नहीं है। बिलअमूम 100 में से 100 लोग में भी भूल कर हम बिस्तरी नहीं हो सकती, ऐसा नहीं हो सकता कि मर्द और औरत या मर्द जिसके साथ भी हम बिस्तरी कर रहा है वो दोनों भूल जाएं कि ये रमज़ान है, ये हरगिज़ नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी भूल कर वती करने से भूल कर हम बिस्तरी करने से कफारा नहीं होगा। अगर वती की तहरीम यानी कि वती की हराम होने से नावाकिफ होकर वती करे तो कफारा नहीं है। अगर किसी को ये पता नहीं था कि हम बिस्तरी कर दे रमज़ान में तो कफारा ये देना पड़ेगा जिसको ये वाकिफियत नहीं थी
उसको कफारा नहीं होगा, लेकिन जिसको पता है उसके लिए कफारा लाजिम होगा। जबरदस्ती और कराहियत से अगर वती करे, हम बिस्तरी करे, तो कफारा नहीं है, इसलिए कि जबरदस्ती की वजह से, जोर की वजह से, जबर की वजह से और कराहियत की वजह से रोजा नहीं टूटता। ये भी आमतौर पर पेश नहीं आता कि कोई जबरदस्ती हम बिस्तरी करे, लेकिन मसाला वाकिफ़ेकार होना जरूरी था। वती जो है शर्मगाह में हो और शर्मगाह मुतलक तौर पर मुराद ली गई है, क्योंकि चाहे वो शर्मगाह अगली हो के पिछली हो, अगर वती शर्मगाह में हुई है, चाहे वो मर्द की हो या औरत की हो, तो ही रोजा टूटता है, वरना दूसरे आदाए जिस्म इससे खारिज हो जाते हैं, जैसा कि नाफ में करने से या कान में वती करने से, अगरचे इंजाल भी हो जाए तो कफारा नहीं, लेकिन अलबत्ता रोजा जरूर टूट जाता है। कफारा सिर्फ शर्मगाह में वती करने से होगा। मुकल्लफ रोजे की हालत में वती करे तो कफारा है। नाबालिग लड़का अगर रोजे की हालत में वती करे तो उस पर कफारा नहीं है, इसलिए कि उस पर रोजा ही फर्ज नहीं हुआ है। रोजे की नियत रात में की हो, अगर रात में रोजे की नियत की और एहतराम रमजान के ख्याल से दिन भर रोजा तोड़ने वाले चीजों से एहतराज करता रहा और उस हालत में वती की, तो उस पर भी कफारा नहीं है। गुनाह रोजे की वजह से वती के वकू में आने से होता है और इस पर कफारा लाजिम है। अगर रोजा ना होता तो वती करने में कोई गुनाह नहीं है, हम बिस्तरी करने में। फिर भी यहाँ पे फुकहा का वती करने से गुनाह नहीं है बोलने का मतलब ये है कि वो हलाल हो, जाहिर सी बात है। हराम कारी पर वती करना हराम ही होगा, तो सिर्फ रोजे की हालत में वती करने से गुनाह होगा। रोजा ना हो और उस हालत में वती करे तो गुनाह नहीं है। अगर रोजे की हालत में वती करने करे तो गुनाह होगा और ऐसी वती के लिए कफारा भी होगा। जो वती रोजे के ताल्लुक के बगैर भी गुनाह है, जैसा कि जिना, तो उसके मुर्तकिब बनने की वजह से, यानी कि जिना करने की वजह से कफारा नहीं है। इसी तरह रुखसत की नियत से मुसाफिर या मरीज वती करे तो भी कफारा नहीं है।
अगर कोई शख्स पहले ही से यानी कि मुसाफिर हो या मरीज हो और उसको रुख्सत है कि वो रोज़ा ना रहे, तो ऐसी सूरत में वती करे तो उसके लिए कफारा नहीं होगा। कफ़ारे की दो किस्में हैं, एक है कफ़ारा उज़्मा, एक है कफ़ारा सुग़रा। रमज़ान के रोज़े की हालत में वती की वजह से कफ़ारा उज़्मा की अदायगी वाजिब होती है, जो कि 60 रोज़े हैं, और जो 60 रोज़े शरीयी तौर पर ना रख सके उसके लिए 60 मिस्कीनों का खाना खिलाना है। और कफ़ारा सुग़रा को फिदिया भी कहते हैं। जिमा करने वाले पर कफारे की जिम्मेदारी है, ना कि फिदिये की। ठीक है, मफ़ूल जो शख्स होता है, कि एक होता है फेल करने वाला शख्स, एक होता है वो शख्स के जो वती करे, यानी के मर्द की शर्मगाह का हशवा जिसमें दाखिल हो रहा है उसको मफ़ूल कहेंगे, यानी के सब्जेक्ट। सो द वन हु इज सब्जेक्टेड, के जिसकी शर्मगाह में हशवा दाखिल हो रहा है उसका रोज़ा टूटता है, लेकिन उसके ऊपर कफारा नहीं है। कफारा सिर्फ वती करने वाले के लिए है, जिमा करने वाले पर कफारे की जिम्मेदारी है, ना कि मफ़ऊल पर। मफ़ऊल की शर्मगाह में हशवा का कुछ हिस्सा दाखिल हो जाए तो उसका रोज़ा टूट जाता है। तो कफारा किसको अदा करना है, ये सब बयान किया जा चुका है। जिक्र टूटता है और जिसमें आपको कफारा नहीं देना पड़ता, ये हमने पिछली 2 या 3 नशिस्तों में जिक्र कर दिया। आज हमने सिर्फ उस बारे में बयान किया कि जिसमें और जो जो सूरतों में आपका रोज़ा टूटता है और कफारा लाजिम आता है। ठीक है, पहले की सूरतें थी कि जिनमें रोज़ा टूटता है लेकिन कफारा नहीं होता। कफारा इसलिए नहीं होता था क्योंकि उसमें आपकी उसमें जिमा नहीं था, और सिर्फ जिमा हम बिस्तरी दिस इज द रीजन, यही एक वजह है के जो रोजे को तोड़ता है। ठीक है, तो हम आज का बयान हम समझते हैं कि जिमा की तमाम तर मुमकिनात को हमने जिक्र कर दिया। इसके अलावा अगर कोई सवाल हो तो हम तेजी के साथ वक्त को जाया ना करते हुए हमारे हमने पेशे दर्स में फना और बका के ताल्लुक से हमने जो है ना जिक्र किया था, बयान किया था। आज एक मुख्तसर बयान अहवाल के ताल्लुक से ही, जहाँ पे अहवाल सुलूक का बयान सीना इमाम अल-अदरूस रज़ियल्लाहु अन्हु फ़रमा रहे हैं, उनमें से
आज गैब और हुजूर के बारे में जिक्र है। وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبأسراره وأنواره وعلوم مفهوم نفحات الذات في الدين الدنيا والآخرة من الأحوال الغيبة والحضور ومن الأحوال الغيبة والحضور والغيبة أن تغيب عن أحوال الدنيا والحضور أن تحضر بأمور الآخرة وربما يحضر الرجل بمكاشفة مناجاتي مع الله تعالى فيغيب الرجل عن الإحساس حتى لو أدخل الرجل يده في النار لم يحس بذلك الألم. سبحان الله. بس إتني سبعات من عامنا سيدنا إمام عيدروس حبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس رضي الله عنه غيب الحضور وبيان فرمادية कि गैब वो है कि बंदा अहवाले दुनिया से गायब हो जाए, यानी कि उसका उसकी फिक्र और उसकी उसकी नफसियात उसकी लज्जत दुनिया के हालतों दुनिया की अहवाल से गायब हो जाए, यानी कि क्या हो रहा है उसको खर्च ना हो। अब इस के बारे में ये है कि खबर ना हो से मतलब कि दुनिया की चीजों का इम्पैक्ट बंदे के ऊपर ना पड़े जो कुछ अतराफ में हो रहा है। अक्सर हमसे बाज अहबाब जो है सवाल करते हैं कि दुनिया में जो कुछ गलत हो रहा है बुरा हो रहा है हम वो जब देखते हैं तो हम अपने आप को रोक नहीं सक रहे, या तो हमें नफरत हो जा रही है लोगों से जो ऐसा करते हैं, या हम उनको रोकने के लिए बराबर क्या कहें कि अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सक रहे कि हम उनको रोकें या उनको कुछ कहें, कुछ कह देते हैं हमें अपने आप के ऊपर उतना जब्त नहीं होता। तो ये ऐसे ही लोगों के बारे में कहें कि ये कैफियत सबकी होती है आपकी हमारी, लेकिन हमारे लिए क्या जरूरी है कि हम ऐसे व औकात में अहवाले दुनिया ये दुनिया की हालत है, चाहे कोई अपने आप में बड़ाई बयान करे या कुछ और करे या कोई और चीज हो आपस में जंग जिदाल हो, हम उसको रोकने के लिए जो जरूरी चीज है वो तो करेंगे एज पर व्हाट इज रिकमेंडेड, कि जो हमें शरीयत ने बताया है हम उस एतबार से उसको रोकने की कोशिश जरूर करेंगे, और रूहानी तौर पर दुआ वगैरह के जरिए से कोशिश कर सकते हैं, लेकिन हम उस वजह से अपने आप में तगय्युर पैदा करना अपने आप में चेंज पैदा करना ये अहवाल सलूक के अपोजिट है। और सैयद नईम वाला हैदरों से ही फरमाना चाहते हैं कि तुगीब अन अहवाल दुनिया, कि तुम दुनिया की चीजों से दुनिया के हालात से अहवाल से अपने आप को गायब रखो, यानी कि किसी कमरे में बंद रखो ये नहीं है, लेकिन इन अहवाल का तुम्हारे ऊपर असर ना पड़े। जैसा कि एक मिसाल हम पेश करना चाहें तो हजरत सीदिना उवैस अल-क़रनी रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में मनकूल है कि हजरत सीदिना उवैस अल-क़रनी रज़ियल्लाहु अन्हु के पास ये हाल था कि जब वो इबादत करते नमाज पढ़ते तो उनकी बकरियों की हिफाजत के लिए उनके बकरी चराते थे बकरियां चराते थे तो उनकी बकरियों की हिफाजत के लिए एक भेड़िया वगैरह आ जाता, जबकि आपको पता है कि भेड़िया बकरियों को खा जाता है हमला करता है मार देता है, लेकिन यहाँ पे कुछ और बात रहती है। तो किसी ने
गुजरते हुए ये हाल देखा तो हैरत हुई। जैसे ही हजरत वैस अल-क़रनी नमाज पढ़ चुके या इबादत से फारिग हो चुके तो उनसे पूछा पूछने वालों ने कि ये कौन सी अजीब मंजर है, कौन सा अजीब मंजर है जो हम देख रहे हैं कि भेड़िया खुद बकरियों की हिफाजत में लगा है। तो हजरत उबैस अल-क़रनी ने जवाब दिया कि जब ये बंदा उसके काम में मसरूफ होता है तो वो इस बंदे के काम में उसकी मखलूक को मसरूफ कर देता है। यानी कि जब आप दुनिया से गायब हो जाएं और अल्लाह की बंदगी में इस कदर महव रहें, आपको अहवाल दुनिया की का फर्क ना पड़े कि कौन मेरी बकरियों को देखेगा, कौन क्या करेगा वगैरह वगैरह, तो खुद अल्लाह ताला एहतमाम फरमाता है, इंतजाम फरमाता है। अब जरूरी नहीं है कि हर कोई अपने आप को उवैस समझे, और जरूरी ये भी नहीं है कि हर कोई उवैस ना बन सके। ठीक है, यानी उवैस अल-क़रनी बनना यानी कि उनके दर्जे में बराबर होना, ये तो जाहिर सी बात है कि नामुमकिन हो, लेकिन हम क्या बताना चाहते हैं कि हर कोई शख्स इस तरह का फेल करे। कोई जरूरी नहीं कि बकरियां, कोई कहे कि भाई मैं नमाज पढ़ रहा था लेकिन मेरे पास चोरी हो गई है, फला हो गया, ये हो गया, मेरा ये नुकसान हो गया। अब अगर कोई ये कहे और ऐसा कहकर हमसे ये बताए, ये जताए कि हमारे साथ तो नहीं हुआ, तो आपके साथ तो इसलिए नहीं हुआ कि आपका दर्जे इखलास, आपका दर्जे इबादत उस जैसा नहीं जैसा कि हजरत उवैस का था। और आपकी इबादत में जिसको आप गैब कहते हैं, उस गैब में भी कुछ ना कुछ दुनिया हाजिर है, इसीलिए आपको नफ़ाए ताम महसूस नहीं हासिल हुआ। यू वेर नॉट इनफ प्रॉफिटेबल विद दैट, कि आप जब तमाम ही तौर पर अपने आप को अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दें तो आपके काम अल्लाह ताला देख लेता है। इसको कहते हैं गैब, जो दुनिया की हालतों से आप, आपकी फिक्र और आपकी रूह, आपका दिल दूर रहे, लेकिन इससे मतलब ये है कि आप जरूर हालात दुनिया पर नजर रखेंगे, दुआ गो होंगे, या जो कुछ उनको उनकी अच्छाई के लिए जो कुछ कर सकते हैं वो करेंगे, लेकिन ऑन द इंडिविजुअल लेवल आपके अपने ऊपर उसका इफेक्ट नहीं होगा कि वो दुनिया हाजिर है, इबादत कर रहे हैं, सोना या है, चांदी या है, ये जमीन का ये हो रहा है, वो पैसे का ये हो रहा है, वो फला के पास से आना है, उसको इतना देना है, ये सब तुगीब, सब गायब हो जाए। जब इबादत में लगे हो, जब अल्लाह की बंदगी में हो, ये सब गायब हो जाए। ये तो इब्तदाई लम्हा है, और एक सालिक सलूक और एक मुरीद सादिक का ये अमल होगा कि उसका सारा ही लम्हा इबादत में रहे, तो उस दुनिया की फिक्र नहीं रहेगी। जमा करने से कोई नहीं रोक रहा, ठीक है, कमाने से कोई नहीं रोक रहा, लेकिन उसमें अपने आप के दिल को लगा कर रखने से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मशहूर, कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे ये खौफ नहीं है कि मेरे बाद मेरी उम्मत शिर्क में मुब्तला होगी। अल्लाह ने मुझसे वादा कर दिया है कि मेरी उम्मत इज्तिमाई तौर पर यूनानिमस स्टेट में कभी मुशरिक नहीं बनेगी, शिर्क नहीं करेगी। हाँ, लेकिन एक चीज का खौफ है कि दुनिया परस्त हो जाएगी, यानी कि अहवाल दुनिया में अपने आप को
हालत दुनिया में गर्व करेगी ना कि दुनिया की हालत को अपने से गर्व करेगी। दोनों में फर्क है। अपने आप को दुनिया में गुम कर देना या अपने से दुनिया को गुम कर देना। والحضور ان تحضروا بامور الاخره اور حضور یہ ہے پریزنس یہ ہے کہ تم آخرت کے احوال میں اپنے آپ کو موجود سمجھو اپنے آپ کو ہمیشہ آخرت کے احوال میں دیکھو جزا و سزا کو دیکھو قبر کے عذاب کی فکر کرو اپنے آپ کو اس میں پریزنٹ سمجھو تو تم برائی سے بھی محفوظ رہو گے برا کرنے سے بھی محفوظ رہو گے جب فکر آخرت تمہارے اوپر رہے گی تمہارے دل و دماغ میں ہوگی تو تمہارا چال چلن ہی بدل جائے گا بل حضور حضور یہ ہے کہ تم آخرت کی حادثات اور احوال میں فکر کرتے ہوئے وہاں موجود رہو وربما يحضر الرجل بمكاشفه مناجاتك مع الله تعالى فرماتے ہیں کہ اسی طرح ایک مرید سالک حاضر ہو سکتا ہے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پردے ہٹاتے ہوئے مکاشفت مناجات مع اللہ تعالیٰ مناجات کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرتے ہوئے یعنی گفتگو کیا ہوگی وہ آپ کے کلمات دعا ہوں گے مناجات ہوں گے کہ جس کو کرتے کرتے آپ ایسے کہ پردے اٹھاتے چلے گئے اور مکاشفہ حاصل ہوا آپ اللہ کے حضور میں داخل ہوئے یہاں تک کہ فَيَغِيبُ الرَّجُلُ عَنِ الْإِحْسَاسِ یہاں تک کہ ایسی حضوری حاصل ہوئی ایک تو حضوری ہم پہلے کہہ چکے کہ دنیا آپ کی فکر ہو دل میں نہ ہو اور ایک غیب تھا کہ جس میں آپ کو دنیا آپ کے اندر نہ ہو اب حضور ایک یہ ہے کہ آپ آخرت کے احوال میں حاضر رہیں اور اس سے بڑھ کر بھی ایک حال ہے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ملتی ہے ان تعبد اللہ کانک تراہ کہ تو عبادت یوں کرے جیسے کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے تو یہاں پہ اس حدیث سے ایکسٹریکٹ کرتے ہوئے سیدنا امام العیدروس فرماتے ہیں کہ فیغیب الرجل عن الاحساس اور يحضر الرجل بمكاشفة مناجاته اللہ کے حضور میں ایسا اپنے آپ کو پریزنٹ رکھیں اللہ کے دربار میں اللہ کی ذات کے سامنے سمجھے کہ وہ اللہ کی ذات کے سامنے یوں ہے کہ بے پردہ کھڑا ہو رہا ہے مکاشفہ حاصل ہو پردے ہٹائے ہوئے محسوس کرے عین ذات الہی کے سامنے اپنے آپ کو محسوس کرے چاہے وہ اللہ کو دیکھ یعنی کہ وہ کیفیت آ سکے کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے یا یہ نہ بھی آ سکے لیکن اللہ کے سامنے ہے یہ محسوس کر لے اور یہ کیفیت کہ فیغیب الرجل یہاں تک کہ جب وہ ایسی حضوری میں ہوگا تو کیا حالت ہوگی کہ اس کو یہ احساس بھی ختم ہو جائے گا کہ اس کا ہاتھ اگر آگ میں ڈال بھی دیا جائے تو اس کو تکلیف نہیں ہوگی جب اللہ کے حضور میں ایسا ہوگا تو دنیا سے اتنا غائب ہو جائے گا کہ ہاتھ جو ہے آگ میں ڈالا جائے تو اس کو تکلیف بھی نہ ہو اب اس کی ایک مثال کے ساتھ ہماری گفتگو کو اختتام کو پہنچائیں کہ حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کرم اللہ وجہہ الکریم باب مدینہ العلم
कि एक जंग में बर्ची का अगला हिस्सा जो कि एक शार्प एज होती है, और बल्कि किसी ने नेजा भी लिखा है, तो चाहे वो तीर का हो या बर्ची का हो, वो इब्तदाई हिस्सा आपके पैर में जो है दाखिल हो गया और होकर टूट गया। अब वो पैर के अंदर धंस गया और उसके बाद में निकलता नहीं था, और उस वजह से शदीद तकलीफ थी हज़रत सैयदना अली को। बहुत कोशिश की लेकिन इतना तकलीफ थी कि उसको निकालने के लिए पैर को हाथ लगाने तक की नौबत नहीं आती। आप गौर कीजिए कि एक छोटी मोटी चीज आपके पैर में कुछ लग जाए तो आप और हम परेशान हो जाते हैं, और उसके लिए हाथ लगाने से आगे पीछे हो जाते हैं और अपना पैर बचा लेते हैं, हालांकि सामने वाला निकालना ही चाहता है, लेकिन दर्द की इतनी शिद्दत होती है। तो सोचिए कि नेजे का टुकड़ा या पर्ची का टुकड़ा अगर पैर में बेवस्त हो जाए तो क्या हो। तो ये हालत रही कि तकलीफ शिद्दत खत्म ही नहीं हो रही। तो जब कोई हाथ लगाने जाता है हज़रत अली उसको करने नहीं देते, हत्ता के खुद हजरत अली ने उसका हल अता फरमाया, कहा कि मैं जब नमाज के लिए खड़ा रहूं और सजदे में जाऊं तो उस वक्त मेरे पैर से उसको निकाल लेना, क्योंकि हालत नमाज में मैं अपने रब के हुजूर में होता हूं, और ऐसी हुजूरी में मुझे कौन सी चीज दुनिया की सताती है, तकलीफ देती है, या मुझ पर असर करती है, या अतराफ में क्या होता है, मुझे उसका कोई एहसास बाकी नहीं रहता। तो लिहाजा ऐसे वक्त में मेरे से बर्ची निकाल लेना या नेजे का टुकड़ा निकाल लेना। सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु के कौल पर अमल करते हुए वैसा ही किया गया, और क्या देखा कि जो अली जिनके पैर को हाथ लगते ही बेचैनी का आलम, इस्तराब का आलम हो जाता तकलीफ की वजह से, कि वो पैर तो ढालते बच्ची का टुकड़ा मुकम्मल तौर पर आपके पैर में से निकाला गया और आपके जिस्म में जरा बराबर भी हरकत ना हुई। कहा कि ये है जिसको हजरत इमाम अब्दुल्लाह बिन अबी बकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि फयगीब अर्रजुल अन अलइहसास, ऐसी हुजूरी अल्लाह के पास हो कि तमाम एहसासात दुनिया खत्म हो जाए, हत्ता के तुम्हारा हाथ लेकर आग में भी डाल दिया जाए तो तुम पर असर ना हो। अल्लाह ताला हमें ऐसा गैब व हुज़ूर अता फरमाए, अल्लाह ताला ऐसे रास्तों पर चलना नसीब फरमाए। हजरत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु की खैर व बरकात अता फरमाए, हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा की खैर व बरकत अता फरमाए, उनकी आल औलाद अइम्मा अहले बैत और किबार अहले बैत के हर खैर व बरकत अता फरमाए, और बवास्ता अहले बैत अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ुर्ब, उनकी मोहब्बत और हुज़ूर की रज़ामंदी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खैर व बरकतें हमारे ऊपर नाज़िल फरमाए, अता फरमाए, हमें उन बरकतों में अल्लाह ताला लपेटे रखे, उनके साए में रखे। जो कुछ तालीबात सीना हुई अब्दुल्लाह अलैदरूस रज़ियल्लाहु अन्हु, जो कि आप उन्हीं अहले बैत में से एक फ़र्द, अल्लाह ताला आपके ज़रिए से, आपकी इस तालीमात के ज़रिए से आपके अइमा अकाबिरीन, आपके आबा उजदाद की खैर व बरकत अता फरमाए।
हमें इसका फहम दे, शऊर दे, जो कुछ आपने लिखा बयान फरमाया अल्लाह ताला हमें उसमें अमली तौर पर अल्लाह ताला हमें उसका तजुर्बा अता फरमाए, अमली तौर पर हमें वैसी जिंदगी अता फरमाए, वैसा सलूक अता फरमाए, और शरीयत के जिस तरह आप पासवान थे, जिस तरह शरीयत पर आपका अमल था, और जो कुछ सैयदना हबीब अहमद बिन ज़ैन हबशी रज़ियल्लाहु अन्हु और आपकी तुबे फिक्र के जरिए से हम जो इस्तेफादा और फिर दीगर फुकहा के कुतुब से इस्तेफादा करते हुए जो कुछ हम पढ़ रहे हैं फिक्र के हवाले से, कवानीन शरीयत के हवाले से, अल्लाह ताला उस पर अमल और उसके मुताबिक ज़िंदगी अता फरमाए, अल्लाह हमारी ज़िंदगियों की इस्लाह फरमाए, और जो कुछ हम में से गुजर गए बिलखसूस हमारे हबीब फारूक अलाता साहब के बड़े भाई हबीब मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अलातास, उनका इंतकाल हुआ, अल्लाह ताला मरहूम को गरीक़ रहमत फरमाए, अल्लाह ताला उनके लिए उनकी कब्र को जन्नत की क्यारी बना दे, जन्नत के बागात में से एक बाग रखे, अल्लाह मरहूम की मगफिरत फरमाए, मरहूम के दरजात बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, क़यामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये में जमा फरमाए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला जुमला मरहूमीन, हमारे अहबाब, हमारे जानने पहचानने वाले जिन जिन का इंतकाल हुआ, अल्लाह ताला उन तमाम की मग़फ़िरत फरमाए, उन तमाम की कब्रों को मुनव्वर फरमाए, उनकी कब्रों को वसीअ फरमाए, उनकी कब्रों में सुकून व इत्मीनान अता फरमाए, उनकी कब्रों को फितने कब्र से महफूज रखे, अदाब कब्र से महफूज रखे, अल्लाह ताला उसमें अमन दे, अमान दे, हिफाजत दे, क़ियामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बहैसियत उम्मती अल्लाह ताला उठाए यानी जाना नसीब फरमाए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साया फरमाए, रसूलुल्लाह के साया रहमत में, साया अफ़ में, साया सतर में अल्लाह ताला हमें छुपा ले, और हुज़ूर की शफ़ात के ज़रिए से हुज़ूर की सहबत और रफ़ाक़त में जन्नत में, हुज़ूर की कपड़ोस और हुज़ूर की क़ुर्बत अता फरमाए। अल्लाह ताला जुमला जो मरीज़ हैं अल्लाह ताला ने शिफा अबिया अता फरमाए, हमसे वाबस्ता हमसे ना वाबस्ता जो कोई भी है, जहाँ कहीं उम्मत मुस्लिमा है अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए, जहाँ कहीं जो परेशान हाल हैं अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे, अल्लाह ताला हमें हराम से महफूज रखे, हर हराम की शक्लों से महफूज रखे, हुज़ूर की मेराज की शब करीब है अल्लाह ताला, हुज़ूर की मेराज की बरकतें और हुज़ूर की मेराज के जिस हवाले से हुई कि जहाँ हुज़ूर के सीने थर को गम थे और अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने हुज़ूर के गम को मदावा के गर्ज से अपने हुज़ूर में बुलाया, अल्लाह ताला इस उम्मत के भी गम वालम को अल्लाह ताला उसका भी मदावा फरमाए, और तमाम ही उम्मत मुस्लिमा को हुज़ूर के तवस्सुल से और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के तवस्सुल से अल्लाह ताला नजात अता फरमाए, हर किस्म की परेशानी से, हर किस्म के आदाब से, हर किस्म के ज़ुल्म से, सितम से, फितने से अल्लाह ताला शैतानियों की शैतानियत से महफूज रखे,
ظلم کرنے والوں کے ظلم سے اس امت کو محفوظ رکھے, اس امت کو توفیق دے, علم دے, صلاحیت دے, ہنر دے, خودداری عطا فرمائے, اس امت کو حلال و حرام کی تو تمیز دے, بڑے چھوٹوں کی تمیز دے, اس امت کو اللہ تعالیٰ حضور کے اصولوں پر, حضور کی سنت کے اوپر عمل کرنے والا نمونہ بنائے. اللہ ہم سب کی ہدایت, ہم سب کے لیے ہدایت عطا فرمائے, ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہر قسم کی برائی سے محفوظ رکھے, جملہ بیمار جو ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرمائے, صحت یابی عطا فرمائے, تندرستی عطا فرمائے, ہمارے احباب کو, ہمارے بڑوں کو اللہ سلامت رکھے, ہمارے والدین جن جن کے سلامت ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت و عافیت کے ساتھ عمر دراز دے, جن کی زندگی میں پریشان حالی ہے ان کی پریشان حالی دور کرے, آپس میں اپنے ناراض ہیں اللہ تعالیٰ وہاں پہ محبت عطا فرمائے, اپنوں کو ایک ہوں فرمائے, اللہ تعالیٰ اس ساری امت کو ہی ایک فرما دے, اتحاد عطا فرمائے, اختلاف رائے اور اختلاف فکر کے باوجود اللہ تعالیٰ ایک رہنا کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے مشائخین کو سلامت رکھے, بالخصوص سیدنا و شیخنا الحبیب مجتبی بن جعفر العیدروس, اللہ انہیں صحت و عافیت دے, عمر دراز دے, ہمارے سروں پر قائم رکھے, اللہ تعالیٰ ان کی برکتیں عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی ذات کو دن و دن ان کے اندر صحت و عافیت کو اللہ تعالیٰ منجمد رکھے, تندرستی عافیت کے ساتھ ہمارے لیے برقرار رکھے, ہمارے احباب حبیب فاروق الطاف صاحب, حبیب محمد رفیع صاحب, حبیب علی رفیع صاحب اور دیگر ہمارے سب احباب اور ثناخوان, قراء قرآن اور شریک درس جتنے ہیں سب, اور جو ہمیشہ ہوتے ہیں بعد میں سنتے ہیں, جہاں جہاں تک آپ چکے اللہ سب کو سلامت رکھے, عافیت دے, عمر دراز دے, اللہ خیر عطا فرمائے, شر سے محفوظ رکھے, ہر برائی سے محفوظ, ہر نقصان سے محفوظ رکھے, ہر عیب سے محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ صرف خیر کے پردوں میں لپیٹے رکھے, اس کی رحمت میں لپیٹے رکھے. وصلی اللہ علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم, وصلی اللہ علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم. يا محمد إني توجهت بك إلى ربي في حوائجنا ودعواتنا هذه لتقضى لي, اللهم فشفعه فيا, اللهم فشفعه فينا, اللهم فشفعه فينا يا رب. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الفاتحة إلى حضرة النبي. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين آمين آمين. اللهم آمين. دائما فضل على البركة بواسطة اليدين العطية. يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الوارث السجية. اللهم لا تجمعنا هذا جمعا المرحوم ولا تفر بنا بعد تفر بنا معصوما ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا ولا من أمة سيدنا محمد شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد وسيدنا سعد سيدنا محمد وآله وصحبه بارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. سوالات ہوں تو ان شاء الله شریک کرتے ہیں. اگر سوالات ہوں تو اس کو شریک کرتے ہیں, کسی کے پاس کوئی سوال ہو, اگر نہیں ہے تو انشاءاللہ درس کا اختتام کر لیتے ہیں.
अल्लाह ताला आपके गुमान के मुताबिक अल्लाह ताला हमें इल्म अता फरमाए, अल्लाह ताला वैसा इल्म अता फरमाए जो इस्तेफादा कर सके, खुद हमें भी इस्तेफादा उससे हासिल हो, आपको भी इस्तेफादा फराहम कर सके, तो हमारे लिए दोनों आलमों में बाई से फख्र बाई से नजात भी हो। अल्लाह ताला हकीकत में इल्म नाफ़े अता फरमाए। جزاكم الله خيرا كثيرا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته جی حضرت ایک سوال تھا جی یہ مغرب کی نماز میں اگر کوئی شخص یعنی ایسے وقت جا رہا ہے کہ جب امام رکوع میں ہے اور وہ مطلب سمے صبح سورہ فاتحہ ہی پڑھ سک رہا ہے تو تیسری رکعت ہے وہ تو پھر کیسا ادا کرنا چاہیے بعد میں سمے سورہ پڑھنا چاہیے نہیں باقی رکعتوں میں دو مغرب کی آخری رکعت میں شامل ہوا امام کے ساتھ اور صرف سورہ فاتحہ کا موقع ملا ضمہ سورہ کا نہیں ملا ایک رکعت مل گئی باقی کے دو رکعت پڑھنا چاہیے نہیں ضمہ سورہ سورہ فاتحہ کے بعد یا ایک دوسری رکعت میں پڑھنا چاہیے جی اگر کہ یہ مسئلہ ایسا ہے کہ جہاں مقتدی نماز پڑھنے والا جب امام کے پیچھے جاتا ہے تو امام جس رکعت میں ہو وہ امام کی اگر مثال کے طور پر امام دوسری رکعت میں ہے تو وہ امام کی دوسری رکعت ہے اور اگر آپ دوسری رکعت میں جا کر مل گئے تو وہ آپ کی پہلی رکعت ہوگی اور امام کی دوسری ہوگی وہاں سے آپ کی گنی جائے گی تو ایسا ہے کہ آپ رکوع میں شریک ہوئے تو بھی آپ کو رکعت پوری ایک رکعت مل گئی ایسا ہوگا اب رکوع میں مل گئے آپ جا کے امام کے ساتھ میں رکوع میں پیروی کی امام رکوع سے اٹھے آپ نے بھی سر اٹھا وہ آپ کی پہلی ہی گنی جائے گی کیونکہ آپ رکوع میں امام کے ساتھ جب تک کہ امام نے رکوع سے سر نہ اٹھایا ہو تب تک آپ کو موقع ہوتا ہے کہ آپ اس رکعت میں شریک ہو جائیں اور جب تک کہ امام رکوع میں رہے تب تک آپ کو رکعت کا ثواب مل جائے گا جو ہی رکوع سے سر اٹھا دیا اور آپ ایسے وقت میں شریک ہوئے تو آپ کی رکعت چھوٹ گئی تو ہر جن کے آپ امام کے ساتھ پیروی کریں گے لیکن وہ آپ کی پہلی نہیں ہوگی تیسری رکعت کے لیے یا دوسری رکعت کے لیے جب امام اٹھے وہاں سے آپ کی پہلی ہوگی چاہے آپ کو ضمن سورہ پڑھنے کا موقع ملے یا نہ ملے اب یہ ایک شکل یہ ایک بات ہو گئی کہ کہاں سے رکعت گنی جاتی ہے اب کوئی شخص بالفرض کے پہلی رکعت میں امام کے ساتھ رکوع میں شریک ہوا تو وہ امام کے ساتھ ہی سلام پھیرے گا اور ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی دوسری رکعت میں شریک ہوا اور امام کے ساتھ میں ہے نا یا تو سورہ فاتحہ سے موقع مل گیا یا رکوع میں موقع مل گیا تو دوسری رکعت میں شریک ہوا وہ اس کی پہلی ہو گئی اب جب امام تیسری رکعت کے لیے اٹھیں گے تو وہ اس کی دوسری رکعت ہوگی مقتدی کی تو وہ سورہ فاتحہ کے بعد اگر اپنے آپ میں اندر ہی اندر جو ہے خاموشی کے ساتھ ضمہ سورہ پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے یا جتنی آیت پڑھ سکتا ہے امام رکوع کر دے تو پھر امام کے ساتھ رکوع کر لے یہ اس کی دوسری رکعت ہو جائے گی پھر امام کے ساتھ قاعدے میں بیٹھے گا امام سلام پھیرنے کے بعد اٹھے گا یہ تیسری رکعت پڑھے گا یہ اس کی تیسری ہوگی کیونکہ ایسا نہیں ہوتا کہ ہم اکثر لوگ ایسا بھی کرتے ہیں پتہ نہیں اگر ویسا مسئلہ کوئی عالم دین بیان فرماتے ہوں
مگر وہ خلاف قیاس بھی ہے کہ کوئی شخص امام کے ساتھ میں دوسری رکعت امام کی دوسری ہے تو اپنی بھی دوسری سمجھے, تو بھائی جب تم نے پہلی ہی نہیں پڑھی تو دوسری کیسے پڑھی, تو سیدھا کوئی دوسری رکعت تو نہیں شروع ہوتی. ہاں امام کی دوسری ضرور ہے, آپ کی پہلی ہوگی. اب سمجھیے کہ کوئی یہ ذہنیت کا ہو کہ وہ امام کی دوسری ہے تو ہم دوسری رکعت میں ہیں تو دوسری پڑھ لی, ٹھیک ہے, پھر تیسری پڑھ لی, ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد میں اب امام سلام پھیرنے کے بعد یہ اٹھیں گے تو یہ اپنی پہلی رکعت ادا کر رہے ہیں ان کی ذہنیت کے حساب سے. تو پہلی رکعت میں کیا قاعدہ ہوتا ہے, یہ بھی تو سوچنے کی بات. تو امام کے ساتھ اب دوسری رکعت میں قاعدہ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ امام کر رہا ہے. اب آپ تو پہلی پڑھ رہے ہیں, پھر یہ پورا آرڈر ہی خراب ہو جائے گا نماز کا, یعنی تسلسل ہی خراب ہو جائے گا کہ دوسری تیسری پڑھی پھر پہلی پڑھ رہے ہیں. ہم یہی کہتے ہیں کہ جہاں سے آپ شریک ہوئے وہاں سے آپ کی پہلی ہے اور اس کے بعد میں دہرائی جائے. ممکن ہے کہ شاید آپ کی مراد بھی آپ کے سوال کی مراد بھی جواب دے دی گئی اور دوسری بات بھی ہم نے ایسا واضح کر دی. اللہ اعلم. السلام علیکم, جزاک اللہ. حضرت یہ الگ تھوڑا یہ ماہ رجب کا مہینہ چل رہا, اس حساب سے سوال ہے کہ کنڈوں کی جو نیاز ہوتی وقت میں جو گھر میں فاتحہ دلائے جاتے وہ مقام پہ اگر عورت اچھی حالت میں نہیں رہی تو اس کو جانے نہیں دیتے. اچھا, تو پر احتیاط وہ اس کے علاوہ بھی جو بعد میں فاتحہ کے وہ جو کھیر پوریاں رہتے وہ باہر لائے بعد اس کو بھی مطلب کھانے عورت ہام جا رہی تو یا عورت اگر اچھی حالت میں نہیں رہی تو کھانے بھی نہیں دیتے, تو کیا ہے اس بارے میں؟ پہلے تو یہ ہے کہ ہم یہ کہیں گے کہ فاتحہ وغیرہ ہم اسی دعوتیں کرتے اس لیے ہیں کہ سب کو کھلائیں, تو جہاں پہ نیت کھلانے کی ہوتی ہے کھانے کی ہوتی ہے وہاں پہ خود اپنی ہی عورتوں کو یا ایسی عورتیں جو ناپاک ہوں وغیرہ, تو یہ تو قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ کی وہ ان کی خلقت کے اندر ہے, تو ہم ان کو محروم رکھیں اور باقی سب کو جو ہے نا کھلاتے پھریں تو یہ تو پہلے ہی غلط ہے. یہ تو اصل ہی اس کی اصل ہی غلط ہو گئی, پہلے ایک بات یہ. اب دوسری بات ہے کہ پتہ نہیں کیا ہے, ہمارے زبیر قادری شتاری صاحب نے بھی ایک ویڈیو بھیجی تھی, اب وہ ماشاء اللہ 6.5 منٹ قریب 7 منٹ کا کچھ بیان تھا کسی کا, تو پتہ نہیں کس بارے میں تھا, وہ ہم اتنا لمبا سوچ کے دیکھ بھی نہیں سکے کیونکہ وقت نہیں تھا ہمارے پاس, وقت ہوتا تو ضرور لگا لیتے. تو شاید وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کنڈے کی جو فاتح ہے وہ ناجائز ہے وغیرہ وغیرہ, تو ہم یہ کہیں گے کہ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ان کے اوقات میں بھی یہ فاتحہ کا آغاز ہو چکا تھا, اور یہ ہر چند کے سنت نہیں ہے لیکن یہ کوئی ایسی بدعت بھی نہیں ہے کہ جس میں گمراہی ہو, یہ صرف حضرت سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کو یاد کرنے اور آپ کے یوم وصال کے موقع پر ایک خاص قسم کے کھانا پکا کر اس پر فاتحہ دی جاتی ہے. ایسا تو کوئی بھی کھانا پکا کر فاتحہ دے تو فاتحہ قبول ہے, لیکن ایک طریقہ ہندوستان میں یہ رہا ہے کچھ زمانے سے تو اس پر عمل کیا جاتا ہے, لیکن اس طریقے کے اندر بعض غیر مسلم رسوم کا اس کے اندر مداخلت ہوئی, جیسا کہ فاتحہ دینے والا کوئی کہتے ہیں کہ گوشت نہیں کھا سکتا یا نہیں کھا کے آنا چاہیے, صبح صبح اس لیے کرتے ہیں کہ صبح صبح کی دعوت کے گوشت نہ کھائے وغیرہ وغیرہ, اور پھر جیسا ابھی آپ نے ایک بتایا کہ
नापाक हो, औरत तो उसको जाने नहीं देते, खाने भी नहीं देते, ये तो जुल्म पे जुल्म हो गया कि तो जाने नहीं दे रहे फिर खाने भी नहीं दे, ऐसा है तो फिर जो है ना मर्द को बैठ के जो है ना पकाने बोलना तो सब खत्म हो जाएगा फिर। तो हम यही कहेंगे कि जहाँ इंसान को अपनी सहूलत दिखती है उसको जायज कर लेता है, तो यहाँ तो शरीयत की बात है, तो शरीयत ने औरत को हालत नापाकी में खाना पकाने या खाने से मना नहीं किया है, तो हम किसी भी फातिहा के नाम पे ऐसा अमल नहीं कर सकते कि जो शरीयत ने मना ना किया हो। लिहाजा औरत का आना, शरीक होना, खाना, एक ही दस्तरखान पे खाना, एक ही उसी प्लेट में खाना के जिसमें हम खाते हैं, ये सब जायज है, तो इसमें कोई मुतायका नहीं है। ना ही इमाम जाफर सादिक इससे नाराज होंगे या आपकी फातिहा ये किसी की हमारी है। या वो लोग जो ऐसा करते हैं ना उनकी फातिहा को कबूल नहीं करेंगे, ऐसा तो कुछ नहीं, अल्लाह कबूल करने वाला, अल्लाह इसका सवाब पहुंचाने वाला। हमारी नीयत इमाम जाफर सादिक का विसाल पर आपकी को याद करना और आपकी रोह मुबारक को सवाब पहुंचाना था, हम अपनी तरफ से वो कर दिए, ऐसा तो बाकी कोई दूसरा अमल शरीयत में हुक्मी तौर पर नहीं है, तो उसको बेहतर है कि नज़रअंदाज किया जाए वरना ये शरीयत में दाखिल हो जाता। वल्लाहु आलम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु हबीबी। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيب عظم الله أجركم وأحسن عزاكم آمين حبيب آمين الله يعطيكم الصبر آمين حبيب وہ کنڈوں کے تعلق سے جو شرع تھا ابھی کنڈوں میں گوشت پکانا یا چکن بنانا لوگ ایک طریقہ بنائے ہوئے یہ چیز کو حرام بنا رہے جبکہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جائز کرے تو کنڈوں میں پکانا وہ کیسا ہوتا حرام جبکہ جیسے جس کے کنڈے کرتے ہیں حبیب جعفر رحمۃ اللہ علیہ تو انہوں کو جو اپنے دیوان میں گوشت کے لیے منع کیے تھے یہ پوچھنا تھا آپ سے ہمارے حبیب صاحب کا جو سوال ہے اب وہ جو ہے نا پھر وہی تو اس چیز کی طرف لے جاتا ہے کہ گوشت پکانا نہیں پکانا تو ایسا ایک رسم صرف ہندوستان میں رہی ہندوستان میں پتہ نہیں یہ جو ہے نا ہو سکتا ہے کہ دوسرے مذاہب کی طرف سے اس کا دخل ہوا ہو کیونکہ ایسا کوئی حکم نہیں ہے کہ کوئی کسی فاتحہ پہ اگر گوشت پکایا ہوا ہو مرغ پکایا گیا ہو یا گائے کا گوشت بنایا گیا ہو یا بکرے کا گوشت بنایا ہو اس پہ فاتحہ نہیں ہوتی ایسا تو کچھ نہیں آپ کوئی بھی کھانا بنا کر ایصال ثواب کر سکتے ہیں نہ ہی صحیح نہ امام جعفر ہم نے ابھی بھی یہی کہا پھر یہی کہتے ہیں کہ نہ ہی امام جعفر صادق نے منع کیا ہے نہ ہی ان کے والد دادا پردادا حتیٰ کہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا جب رسول اللہ کی فاتحہ پہ ہر قسم کے کھانے پر فاتحہ کی جا سکتی ہے تو ان کی آل ان کے عطرت ان کے اہل بیت کسی بھی فرد کی فاتحہ بھی ویسے ہو سکتی ہے حتیٰ کہ کسی مومن ولی کسی مسلمان کی بھی فاتحہ میں ایسا کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہ نہ پکے وہ نہ پکے انہوں نہ کھائیں وہ نہ کھائیں ان کا ہاتھ نہ لگے ان کا ہاتھ نہ لگے ایسا کوئی نہیں یہ ہمارے دسترخوان سب کے لیے ہے ہماری فاتحہ سب کے لیے ہے سب آئے سب کھائے پہلے اپنے کھائیں پھر غیر بھی کھائیں پہلے اپنوں کا بھی پیٹ بھرے دوسروں کا بھی بھرے پھر چاہے وہ گوشت ہو ترکاری ہو جس میں سہولت ہو وہ پکائیں وہ کھائیں یہ صرف ہم سمجھتے ہیں کہ جاہلیت کی رسومات ہیں کہ یہ نہیں پکانا وہ نہیں پکانا سب پکا سکتے ہیں جس کو جو سہولت ہے وہ پکائے فاتحہ کرے کوئی اور سوال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام حبیب کل جو جگنے کی رات ہے
सरकार ने निराश पे छोड़े थे, अगर थोड़ा टाइम है तो उसके बारे में कुछ तफसील थोड़ी बहुत बयान कर सकते हैं, टाइम है तो। टाइम हमारे पास तो होता है लेकिन दूसरों के औकात क्या है बतानी है, तो इंशाल्लाह आपकी किसी महफिल में कर लेंगे। ठीक है, अगर कोई सवाल हो तो दाखिल करते हैं वरना बस के इख्तिताम करें। अगर कोई सवाल है वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहु। किसी ने कज़ा नमाज के हवाले से सवाल भेजा है, अगर कज़ा नमाज का कफारा ज्यादा है जैसा कि 20 साल कज़ा का, तो वीट का रेट 30-60 रुपीस रेंज में है, क्या हम 30 रुपये से कैलकुलेट कर सकते हैं, इस बारे में बताएं, जज़ाकअल्लाह खैर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहु। याद रखिए कि कज़ा नमाज का कोई कफ़ारा नहीं है, नमाज आपकी कज़ा होगी, कोई फ़र्ज़ नमाज आपकी छूट गई तो आप उसको कज़ा कर लेंगे, उसका कोई कफ़ारा नहीं है। रोजों का कफारा है, ठीक है, रोजे का कफारा होता है, और 620 ग्राम के हिसाब से जो भी रेट होता हो, चाहे वो 30 हो या 40 हो या 50 हो, जो भी हो, उस हवाले से कैलकुलेट किया जा सकता है, इसमें कोई ऐब नहीं है। आप उतने रकम, लेकिन क्या होगा कि समझिए कि आप ये समझिए कि 30 रुपए अगर जो है कफारा बनता है तो 30 रुपए का खाना या 30 रुपए आप किसी एक को देंगे, फिर 30 रुपए से कम की कोई चीज किसी एक को चली गई और किसी को ज्यादा चली गई, ऐसा नहीं होगा। यानी कि आप समझिएगा 30 × 10 किया आपने, तो 300 आपने 300 का अनाज बना दिया और सबको थोड़ा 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 बांट दिया, तो ऐसा नहीं होगा। 60 मिस्कीन यानी कि 60 मिस्कीन को अलग अलग पोर्शन या उसके रकम भी दे सकते हैं आप, यानी 60 को 30 30 30, ये है रोजे का। कज़ा नमाज अदा करना है मरहूम, आप मरहूम की कज़ा नमाज अदा करना चाहें तो कर सकते हैं, या उस किसी को पैसे देकर उजरत कर सकते हैं कि तुम इनकी तरफ से पढ़ लो, अगर आप नहीं पढ़ सकते तो उसके लिए कोई रकम या कोई पैमाना नहीं है। आप चाहें तो ज्यादा भी दे दें, एक मुद 620 ग्राम के हवाले से भी आप तय कर सकते हैं हर नमाज के लिए या एक दिन के लिए, तो इसमें कोई ऐसा पैमाना तो मुकर्रर नहीं है, लेकिन बेहतर ये है कि एक मुद के हिसाब से आप कज़ा नमाजों का किसी को देना चाहें तो दे सकते हैं, वरना खुद अगर सलाहियत हो तो खुद पढ़ लें, बेहतर ये भी होगा। वल्लाहु अलम।
हमारे हबीब साहब ने ये भी लिखा है कि हिंदुस्तान में दूसरे मजहब के लोग भी शरीक होते हैं, तो इसलिए मुहर्रम और रजब की फातिहा में एहतियात किया जाता है। मुमकिन है हमारे औलिया सालिहीन बुजुर्गाने दीन ने पहले जमानों में, क्योंकि हमारा वैसे ही मजहब तो सबके लिए है, लेकिन किसी खास खास मौके पर हमारे खाने में से कोई दूसरा कराहत ना करे या कोई दूसरा महरूम ना रहे, इसलिए भी गोश्त वगैरह को शामिल नहीं किया और सिर्फ तरकारी वाली की बनाई हुई चीज़ों पर फातिहा वगैरह की। ये भी मुमकिन है, कोई इस नीयत से करे तो भी जायज़ है, लेकिन नहीं पका सकते, गोश्त का इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये गलत होगा। हम समझते हैं कि कज़ा नमाज का जवाब क्या सही वादे हुआ या इसके ऊपर कोई और सवाल है? अगर कोई और सवाल इसके अलावा भी कोई सवाल हो तो शामिल फरमाएं। हमने ये भी चीज़ गुज़िश्ता दर्स में जिक्र की थी कि अगर किसी शख्स की फ़र्ज नमाज या फ़र्ज एतिकाफ छूट जाए तो उसके बाद उसकी तरफ से नियाबतन नमाज नहीं पढ़ी जा सकती और ना एतिकाफ किया जा सकता है। बल्कि उसके अवज फिदिया भी नहीं दिया जा सकता, और यही मोतमद कौल है, हमने ये कहा है। बाज बहुत ही कलील कुछ फुकहा ने नमाजों की भी कदा की जा सकती है कहा है, फौत होने वालों की, इंतकाल कर जाने वालों की, लेकिन ये इसमें एतमाद नहीं है, यानी कि दैट इज नॉट ऑथेंटिक, इसका कोई दलील नहीं है, और ऐसा करने का हुक्म भी कभी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नहीं पेश फरमाया। रोज़ों के बारे में हम ज़रूर ये कह सकते हैं कि आप रोज़ों को किसी को पैसे देकर भी किसी इंतकाल किए हुए शख्स के रोज़े रखवा सकते हैं, किसी को पैसे देकर उनकी तरफ से हज करवा सकते हैं, इसके बारे में हम इजाज़त ज़रूर है ये बता सकते हैं, लेकिन नमाजों के ताल्लुक से तो ऐसा कोई मसला नहीं। जिनकी नमाजें छूटी हैं कभी अनजाने में वगैरह में, अल्लाह माफ फरमाए, कोई और सवाल है तो शरीक कर दे। गालिबन कोई सवाल नहीं है, अगर किसी के पास कोई सवाल हो भी, अगर कोई सवाल आ जाए जहन में उभर जाए तो हमसे मैसेज कर लीजिए इंशाल्लाह। बाकियों के वक्त का ख्याल करते हुए हम अपने दर्स का इख्तिताम करते हैं, क्योंकि शायद हिंदुस्तान में भी 4:15 हो रहे हैं और नमाज असर वगैरह का भी वक्त चला जा रहा होगा इंशाल्लाह। अल्लाह
کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور جو کچھ کہا سنا اللہ تعالیٰ اس کو اس پر عمل کرنا نصیب فرمائے, قبولیت عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ خیر خلقی سیدنا محمد علی و صحابہ بارک وسلم, الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.